another day. Can never ever give up. That's not in my blood. You listen up. I'm out here for a reason. अस्सलामुअलैकुम की हाल है प्यारे ठीक ठाक हो साड़ी काजल अज सू पई है जी सानू बिल्कुल नहीं सी पता जो डॉक्टर ने दसिया सी डॉक्टर जमील ने चैक की सी कहता है इनू 7वां महीना लगे है 7वां महीना लगे है 8-9 महीने सौंदी है कहते 2 महीने हो रहे हैं तो असा बिल्कुल बेफिक्रे सा दुध का खत्म कर दिता सी बेफिक्रे सा कि साड़ी गां अज 2 महीने लगेगी सोने वास्ते मगर मैं अज अंदर सा डेरे दे अंदर थोड़ा बहुत कम कर रहा सा तो उसले मैं देखिया नज़र मारी है फसा तो बैठी सी तो नाल बच्चा हो चुकिया सी तो मैनू बिल्कुल पता नहीं सी कि बच्चा दिता चा के ये बरा उसले मैं कोल आया ना उसले देखिया जा बाहर पे सी तो माशाअल्लाह चुके साफ किया अंगल मूँह का साफ किया हेलो ये देखो देखो कितनी प्यारी है देखो बिल्कुल पूरे लाइट ब्राउन है उसने पैदा हुई है साफ की थी उसने डार्क ब्राउन लगती थी वो पूरी ब्राउन है जी लाइटिश ब्राउन साड़ी आस्ट्रेलियन जर्सी गां है जो असा भी रखाया सी देखो तो अलहमदुलिल्लाह बड़ा एक्सपीरियंस होया बड़ा अच्छा होया है तो नाल शुक्र उस खुदा का उतना सो शुक्र करोगे उतना सो वैसा थोड़ा 4-5 दिन पहला साड़ी अजवा ने 3 बच्चे दिते सन तो एक मोए होया तो 2 बाद फोत हो गए फिर बाद दूसरे दिन अजवा भी लाल असा करके फोत इन्फेक्शन हो गया सी असा लाल कर दिता है बड़ा दुखी सा बड़ा सैड सा मैं उस टाइम तक कि आई लॉस्ट माई बकरी तकरीबन 70,000 की बकरी है सी मगर मनी डजन मैटर पैसा बिल्कुल उम्मीद नहीं रखता उल when you have जानवर अपने जानवर सब प्यार मोहब्बत रखते हो तो मनी डजन मैटर तो काफ़ी बंदे कहते यार तेरा नुकसान होया अफसोस है ये बड़ा अफसोस है मगर नुकसान सोना गिन सकते ठीक है नुकसान अल्लाह सुब्हान तआला पूरा करने वाले मगर अज माशाअल्लाह मैं काजल एक सोहनी जी बच्ची दी है जी फीमेल तो शुक्र उस खुदा का जो असा बंदियां खुशी फिर दी है तो खुशी मेरी इन्हें जुर्माना चाहे I don't know, you know, I got attached with my cows, with my animals so much, it's unbelievable. मैं अपना दर्द अपना बर्दाश्त कर सकना मगर if something happens to my cows or any animals I have, you can I cry like a baby. So let me show you my new baby, new beauty. Look at that beautiful face, look at that. अख बड़ी सोहनी है लेकिन काली MashAllah. Come on. It's okay, baby. Good girl. MashAllah. चल ठीक है ना? Come on, Rama. Go. Yes, good. ठीक है ना चेक हो लिए Here you go guys go on baby Look how beautiful है छोटा ज़्यादा मुँह है look this छोटा जा मुँह कान बड़े प्यारे अख तको जी अख काली शाह अख शरबती नशेई अख तको जी ए बिस्मिल्लाह my baby आय go on दंद भी है जी अगले
Look at that. Beautiful. MashAllah. MashAllah. Look how beautiful it is. पूरी ब्राउन कलर दी है जी, ब्राउन कलर दी पूरी, हल्का जा हल्का नीचे शेड लाइट है, कन ब्यूटीफुल खलोते इस मोहनी जी गाय साड़ी निकी जी बच्ची है। ਇਹਦਾ नाम सोचांगे के रखना है, मगर माँ का नाम काजल है और यह लाडो है जी, यह काजल की पहली धी है दस्तमा दा। ब्यूटीफुल सबरां वाली गाय है साड़ी जी, बड़ी हिम्मत वाली गाय है। ਇਹਦਾ कोई साइन नहीं सी कि गां अज सूसी जाके नहीं, अचानक ही सू पई है जी। माशाअल्लाह अल्लाह जिंदगी दे मेरे माल डंगरां नूं, अल्लाह सेहत दे तो माशाअल्लाह माशाअल्लाह। आज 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 मैं बेबी फर्स्ट स्टेप तो बेटी वैसी उतने तक असा दुध, उतने तक असा गां नहीं चोनी, उतने तक जेल का होंदा है, जेल ना सटे, उतनी देर बवेगी फिर जाके सटेगी। माशाअल्लाह थान तक को हमको लीव इट अलोन, इनू छड़ दांगा कल्याम, कल्याम पवेगी फिर जाके सोएगी जी, फिर जेल सटेगी। पर एक गल मैं नोटिस की है, जानवरों च यकीन करो कसम दी आई वाज सरप्राइज, यह तो लाल जानवर ने, मगर साड़ी कोल कुत्ती सूई सी है ना, पहले 2 बच्चे उसने दे चुकी सी, पहले 3 बच्चे दे चुकी सी, मगर मी बीन मूँह खेड़ी तो मैं कुर्सी डा के बह गया एंड उतनी देर तक वो अनकंफर्टेबल सी। मैं वो साढ़े ड्रम उत्थे पिछे पे ने, यकीन करो उस ड्रमां दे पिछे जाके ना उसने बच्चा एक दिता। देन आई अंडरस्टूड कि शी नीड प्राइवेसी। तो इो गल हलाल जानवरों का जी, दे वांट प्राइवेसी व्हेन दे गिव बर्थ। देखो जी कुदरत एक शर्म या इन्हां जानवरों में है, एंड इट वाज अमेजिंग टू सी लाइफ बर्थ, what experience। तो चलो देखता रहूँगा, I will be showing you। Thank you very much for watching my videos, and I will keep on showing you how this my baby is going on। ऐदा जी ना से नहीं सोचा, इंशाल्लाह उला सोचांगे। If you have any name that you think that I should keep it, please comment। If you haven't subscribed, please do subscribe, do like and do share, and keep watching me, my life in Pakistan। Allah Hafiz, look after yourself। Assalamu alaikum। Straight out of the pan, mauka bhi nahi deta। It's okay, it's okay, it's okay। चल पानी पी ले। ठंडा कौन ठंडा के पी गई है, थोड़ा रह गया ना सीधे है निक्की किथे वाला किरा ना, निक्की ना दे ऐसे नहीं दे, तके तके है नहीं।